आज हमारे पास है कचरे से भरपूर गेमिंग सिस्टम। कहना क्या चाह रहे हैं भाई आप? हम जिसको करना था अपग्रेड। इसके अंदर हमको लगाना है ये 1650 4GB DDR6 ग्राफिक कार्ड। तो करना कर तो रहे हैं भाई। इसमें लगा हुआ था i7 12 जनरेशन का प्रोसेसर। और अंदर चेक किया तो बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी जमा हुआ था, पता नहीं चल रहा कचरे में। ये है कि इसमें कचरा। बात तो सही है। और इसमें लगाते फटाफट से अपना ग्राफिक कार्ड इंस्टॉल। और अब अपना जो सिस्टम है वो एकदम फास्ट चलने वाला है और उड़ने वाला है आसमान में, क्योंकि इसके अंदर ग्राफिक कार्ड लग चुका है। इसमें पहले से i7 प्रोसेसर था। अब इसमें करते हैं इसका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल। बिना सॉफ्टवेयर के कैसे चलेगा भाई? बिना खाना पीने देने से इसका ग्राफिक कार्ड कैसे चलेगा? सबसे पहले इसका जो सॉफ्टवेयर इसको कर देते हैं इंस्टॉल। फिर अपना जो ग्राफिक कार्ड सिस्टम उड़ने वाला खतरनाक, और अपना सॉफ्टवेयर भी हो चुका है। इसका कॉम्बिनेशन देख सकते हो। वीडियो चलेगी लाइक एंड सब्सक्राइब। गजब।